डायफ्रैक्शन ऑफ एक्स रेज थ्रू क्रिस्टल्स। देखिए एक्स रेज, गामा रेज, ये वो रेज हैं जिनकी एनर्जी बहुत ज्यादा हाई होती है, जिनकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा हाई होती है और जिनकी वेवलेंथ बहुत कम होती है। दे आर द वेरी शॉर्ट वेवलेंथ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस। तो अगर मैं एक्स रे की बात करूं और मैं चाहता हूं कि मैं एक्स रे की डायफ्रैक्शन कराऊं, तो एक्स रे की डायफ्रैक्शन नॉर्मली किसी भी डायफ्रैक्शन ग्रेटिंग या किसी भी ग्रेटिंग एलिमेंट से नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? इसलिए कि मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं ऐसे शार्प एजेस तैयार कर सकूं जिनसे जो कि इस एक्सरे की वेवलेंथ के कंपेरेबल हो सके। देखिए डायफ्रैक्शन की जो असल कंडीशन है वो ये है कि वो जो ऑब्स्टिकल है जिसके एज से टकराने के बाद आपकी रे डायफ्रैक्ट होगी, आपकी रे बेंड होगी, उस ऑब्स्टिकल की जो एज है, उस एज की जो थिकनेस है, दैट शुड बी कंपेरेबल टू द वेवलेंथ ऑफ द लाइट। और एक्सरे की जो वेवलेंथ है वो बहुत कम होती है। तो वेरी शॉर्ट वेवलेंथ रेडिएशन, जो कि ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है। अब इसके साथ प्रॉब्लम क्या है कि हमें फाइनली कुछ क्रिस्टल्स में, हमने कहा क्रिस्टल्स में जो एटम्स के दरमियान का जो डिस्टेंस होता है वो बहुत कम होता है। वो उसका जो ऑर्डर होता है, उसकी जो लेंथ होती है, दैट इज वेरी मच कंपेरेबल विद द वेवलेंथ ऑफ एक्स रे। सो व्हाट वी डिसाइडेड, हमने कहा कि ठीक है फिर अब इनकी डायफ्रैक्शन हम इन क्रिस्टल्स के थ्रू कराएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले तो मैं आपके सामने कुछ क्रिस्टल्स बना के दिखाता हूँ। तो इफ आई ड्रॉ इट लाइक दिस, अभी मैं इस डायग्राम को प्रॉपर कर दूंगा, आपके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। और ये कुछ इस तरह से आएगा। तो एक्चुअली ये जो कॉर्नर्स हैं ये एटम्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं आपके इनर क्रिस्टल। ठीक है ना, एंड दिस इज द डिस्टेंस बिटवीन देम। और ये जो डिस्टेंस है इनके दरमियान का, ये डिस्टेंस टू अ सर्टेन एक्सटेंट कंपेरेबल है, यानी एक एटम से दूसरे एटम तक का डिस्टेंस ये कंपेरेबल है एक क्रिस्टल के अंदर विद द वेवलेंथ ऑफ योर एक्स रे। ठीक है, नाउ अब अगर मैं लेट्स से कोई लाइट रे है जिसे लाकर ड्रॉप करता हूँ यहाँ पर कुछ इस तरह से। ठीक है, मैं ज़रा आपके सामने एक लाइट वेव बना के दिखाता हूँ आपको। लेट्स से एक यूं आई, ठीक है जी, और वो कुछ इस तरह, यानी लाइट रे आई और फिर टकरा कर वापस चले गई। ठीक है, अभी हम इसको, मैं इसकी रिफ्लेक्शन दिखाऊँ आपको, लेकिन पहले ज़रा मैं इसके पैरेलल, एक मिनट रुकिएगा, बेहतर ये रहेगा कि आपको प्रॉपर समझाने के लिए मैं इनको यूं बनाकर दिखाऊं। ठीक है जी, एक ये होगा और दूसरा बिल्कुल इसके पैरेलल में यूं ले लेता हूँ। ठीक है, सो दीज आर द टू रेज डेट आर कमिंग, ये दोनों एक्स रेज हैं। ठीक है, डेट आर कमिंग इन टू द क्रिस्टल। ठीक है, अब ये एक एटम था जिससे ये टकराई, दूसरा एटम ये था जिससे ये टकरा कर वापस, अब ये रिफ्लेक्ट होंगे बिल्कुल लाइक दिस। ठीक है जी, ये बेंड होंगे, यू कैन से। लाइक दिस। ठीक है, अब आगे जाकर अगर ये दोनों आपस में इंटरफेयर करते हैं, ठीक है ना, अगर ये दोनों आपस में क्या करते हैं, इंटरफेयर करते हैं, तो इन केस ऑफ इंटरफेरेंस you can have a constructive interference or you can find a destructive interference। और अगेन कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस किस बात पे डिपेंड करेगा, ये सिर्फ और सिर्फ इस बात पे डिपेंड करेगा कि इनके दरमियान का जो पाथ डिफरेंस है वो पाथ डिफरेंस क्या है। वो पाथ डिफरेंस m लेमडा है, यानी इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ लेमडा है, या इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ m प्लस हाफ लेमडा है। ठीक है, अच्छा अब जरा इसको देखिएगा, मैं इस डायग्राम को बनाने की कोशिश करता हूँ। मैं एक काम करता हूँ, सबसे पहले तो मैं इसे पॉइंट ए का नाम देता हूँ, दिस पॉइंट। ठीक है जी,
और इसे पॉइंट बी का नाम देता हूँ, ठीक है जी। सो दीज आर द 2 पॉइंट्स जो कि मैंने यहाँ पर डिसाइड किया, एक मेरा ये पॉइंट है और एक मेरा ये पॉइंट ए और ये पॉइंट बी। अच्छा जी, थोड़ा सा कलर चेंज करते हैं। उसके बाद मैं एक डायग्राम बना रहा हूँ, ज़रा इसको गौर से देखिएगा। मैं एक परपेंडिकुलर यहाँ पर ड्रॉप करता हूँ और एक और परपेंडिकुलर यहाँ पर ड्रॉप करता हूँ, ठीक है ना। अगर बात की जाए पहली रे की, लेट्स अगर मैं इस रे की बात करता हूँ तो ये रे यहाँ से आती है और यूं निकल जाती है। दूसरी रे जो नीचे वाली है वो पहली वाली ऊपर वाली रे के मुकाबले में एक्स्ट्रा डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है, और वो एक्स्ट्रा डिस्टेंस ये है, दिस इज द डिस्टेंस जो कि इसने एक्स्ट्रा ट्रेवल किया, ठीक है ना जी। तो अब मुझे सिर्फ यही डिस्टेंस कैलकुलेट करना है और यही असल में मेरा पाथ डिफरेंस है, ठीक है ना। तो अगर मैं इसे पॉइंट सी का नाम दूं और इसे पॉइंट डी का नाम दूं, तो याद रखिएगा मेरा सी बी प्लस बी डी, ये जो डिस्टेंस है ये असल में क्या है, ये मेरा पाथ डिफरेंस है। ये वो एक्स्ट्रा डिस्टेंस है जो कि मेरी दूसरी वाली रे, जो नीचे वाली रे है, वो ऊपर वाली रे के मुकाबले में ट्रेवल करेगी। अब ये पाथ डिफरेंस अगेन एम लैम्डा है या एम प्लस हाफ लैम्डा है, वो जो भी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही होगी, मुझे उस हिसाब से कंस्ट्रक्टिव या डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मिल जाएगा। अच्छा, सेकेंड थिंग इज के if I assume this angle to be theta, then this angle must also be theta. Alright. Similarly, this angle and this angle will also be theta. Alright, and this is 90 degree. Alright, तो ये मेरा 90 डिग्री है। तो I have two right angle triangles, a right angle triangle ADB and a right angle triangle ACB, ठीक है। Alright, if I say कि the distance between two atoms is D, तो मैं ये कह सकता हूँ ना कि A से लेके B तक का ये जो ये डिस्टेंस है, ये क्या है, ये D है, ठीक है। तो अब मैं इस तरह ट्राइंगल को आपके लिए और प्रॉपर ड्रॉ कर देता हूँ यहाँ पर कुछ इस तरह से कि मेरे पास एक ये है, ठीक है, दिस इज माई पॉइंट A एंड दिस इज माई पॉइंट B, ठीक है। अच्छा, एक और मेरे पास कुछ इस तरह से, ठीक है, और एक बिल्कुल मेरे पास कुछ इस तरह से, एंड दिस इज माई 90 डिग्री, दिस इज माई थीटा एंड दिस डिस्टेंस इज D। तो इस ट्राइंगल में मेरे पास क्लियर है कि दिस साइड इज माई बेस, दिस साइड इज माई परपेंडिकुलर, ठीक है, ये मेरा पॉइंट D है, एंड दिस इज माई हाइपोटेनियस, ठीक है। तो अब अगर मुझे क्या चाहिए, मुझे ये डिस्टेंस चाहिए, आई वॉन्ट दिस डिस्टेंस, मुझे B से लेके D तक का डिस्टेंस चाहिए। तो अगर मैं यहाँ पर दोबारा साइन थीटा का फंक्शन लगाऊं, तो साइन थीटा इज एक्चुअली इक्वल टू परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेनियस, सो दैट विल बी BD ओवर AB, एंड माई BD इज, इसको तो मैं ऐसा ही छोड़ देता हूँ BD को, और AB की जगह मैं D लिख दूंगा। तो दैट विल बी D साइन थीटा इज इक्वल्स टू BD, ठीक है ना जी। तो मुझे ये वाला पोर्शन मिल गया, आई नो फाइनली BD। अच्छा, सिमिलरली अगर ट्राइंगल को आप गौर से देखें तो अल्टीमेटली ये साइड भी बिल्कुल ऐसी सॉल्व होगी कि मेरा ये डिस्टेंस अगेन वही मुझे D मिलेगा, और ये पार्ट भी मुझे D साइन थीटा ही मिलने वाला है, दिस पार्ट, ठीक है। सो दिस एंड दिस, ये वो मेरा एक्स्ट्रा डिस्टेंस है जो मैं ट्रेवल कर रहा था। तो दिस इज ऑल्सो व्हाट दे बोथ आर, ये भी D साइन थीटा है और ये भी D साइन थीटा है, और ये है मेरा असल में क्या, पाथ डिफरेंस। तो D साइन थीटा प्लस D साइन थीटा will be 2D sin theta. So this 2D sin theta is my path difference, and if I am finding a constructive interference, then for constructive interference
my 2d sin theta must be equal to m lambda। और याद रखिएगा यही वो इक्वेशन है जिसे ब्रैग्स लॉ भी कहा जाता है।